दोस्तों, खाना खा के अब हम निकल चुके हैं आगे के लिए। अब हम जाएंगे सीधे, हम कहाँ पहुँचेंगे सीधे? जोशीमठ। अब हम सीधे जोशीमठ के लिए निकल चुके हैं, तो आपको आगे का व्यू दिखाते हुए अब हम सीधे जोशीमठ के आसपास आपको मिलते हैं। तो फिर अभी पीछे से भाई लोग अपने बैगों में पन्ने वगैरह बांधे हैं, तो हम लोग आगे को चले गए, तो भी आ रहे हैं। ठीक, मिलते हैं आगे।